बस कुछ नहीं, ऊपर चल के आग वाग लगाएंगे, सब कुछ काम करेंगे, आग लगाएंगे मतलब मिनिमम 1 घंटा तो रखना ही चाहिए ताकि अच्छे से। अच्छा, ये इतना टाइट चिपकाया गया है, ये टेढ़ा कर दिया, ये काजू कतली शेप हो गया। यहाँ पे होगा अपना बारबेक्यू, अंधेरे में दिख नहीं रहा होगा। ये टेंट, ये आग, वहाँ पे बीन बैग, यहाँ पे बैठेंगे। आश्रय भैया लगे हुए हैं काम में अभी। हाय एवरीवन, वेलकम बैक टू मनकिड्स लिटिल वर्ल्ड। आई होप आप सब अच्छे होंगे। एक्चुअली वी होप आप सब अच्छे होंगे। तो आज का जो हमारा ब्लॉग है ना, क्या है वो, कुछ नहीं, पार्टी कर रहे हैं हम लोग। मतलब पार्टी कुछ नहीं, आपको पता ही होगा कि हम जब कसौली गए थे, कसौली वाला जो हमने ट्रिप किया था, उसका ब्लॉग भी आपको ऊपर आई बटन में दिख जाएगा, आप जाके देखना जरूर। तो जो कसौली वाला ट्रिप किया था उसमें हम टेंट लेके गए थे और हमारा बहुत मन था कि यार हम टेंट लगाएंगे और टेंट में रहेंगे। क्या बोलते हैं उसको? आई एम सॉरी, कैंप बोलते हैं। मैं कौन सा कभी ऐसे लगाया। मतलब इस लड़की को बैचलर डिग्री करवा दी, मास्टर्स डिग्री करवा दी, सारे पैसे पानी में डाले आपने। यार आप टेंट ही तो करते हो उसको। तो हमने सोचा था कि कैंप लगाएंगे, लेकिन वहाँ पे पॉसिबल नहीं हो पाया। तो वो बेचारा ना कब से यहीं पे पड़ा था, हमें दुख होता था उसको देख के कि हम उसको यूज़ नहीं कर पा रहे। तो हमने सोचा क्यों ना आज यूज़ कर लें। तो हमने सोचा कि हमारे पास यहाँ तो कोई स्पेस है नहीं, तो हम छत पे लगाते हैं, क्योंकि बाहर ठंड भी हो रही है। तो हमने छत पे लगा दिया है कैंप। हमने नहीं, सॉरी, अंकित ने लगाया। अंकित ने बहुत मेहनत से अभी छत पे कैंप लगाया है। और हम सोच रहे हैं कि अगर कैंप लगाया तो यार साथ में बॉनफायर भी हो जाए, तो हम थोड़ा सा वो भी देख लेते हैं। बारबेक्यू। यस, और साथ में हमने सोचा बारबेक्यू भी हो जाए, पनीर टिक्का खाएंगे और चांप खाएंगे, तंदूरी चांप, मतलब खुद बनाएंगे। हाँ, तो अभी आश्रय गया हुआ है सामान लेने के लिए। उसने अपने दोस्त के वहां से बारबेक्यू उठाया है और फिर हम जाएंगे और मैरिनेट करेंगे और फिर पकाएंगे और फिर खाएंगे। फर्स्ट टाइम कर रहे हैं। हाँ, फर्स्ट टाइम करेंगे। हाँ, लेकिन एक चीज हमारे पास थी जो हमें बाहर से लाने की बिल्कुल जरूरत नहीं पड़ी, वो है कोयले हमारे पास पड़े हुए हैं। इसमें क्या कोयला या टेंट भी अपने पास था? मेरा हाथ तक गया। हाँ, टेंट बोलना ना, हमने टेंट बोला ना। तो मेरी क्या गलती है इसमें? मेरे सामने टेंट बोलोगे तो मैं तो टेंट ही बोलूंगी ना यार। मैं काला को दिख रहा हूं, थोड़ा ढंग से होता कि मैं गोरा दिखूं। लेकिन कैंप लगाने का असली मजा तब आता है जब धुंध होती, मतलब कोहरा होता और टेंट लगाते और आग जलाते, मतलब मजा ही आ जाता है यार। वो भी हम करेंगे कभी। सामान आ चुका है, आशे सारे सामान लेके आ चुका है और गरीब लोग नीचे देख रहे हैं, इसको ताड़ रहे हैं। तो ये सारा सामान आ गया, चांप आ गई है और ये क्रीम भी आ गई, बटर आ गया, खाने के लिए ये मसाले आ गए हैं। अंकित का फेवरेट भुजिया। ओए ओए, वाह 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 वाह, राजस्थानी बीकानेरी नमकीन, सारा सामान हो गया है। सबसे मेन चीज, हाँ, सबसे मेन, और ये गपशप पीनट्स। ओ हो, इसको खाना है सारा का सारा है। ओए, तू पनीर नहीं लेके आया पनीर टिक्का के लिए? अरे यार, पनीर तो मैं ले ही नहीं। मानसी, पनीर तो लेके ही नहीं आया आश्रय। चांप खा लेंगे। नहीं, राजमा राइस भी तो बन रहे हैं ना। राजमा नहीं बना रही तू? मेरे को बोला कि राजमा चावल भी खाने हैं, आज रात को हम बारबेक्यू खाएंगे। तो मैं राजमा चावल, मैं तो फ्री छुट्टी करी ना, मैंने कुकिंग। चल कोई बात नहीं, अभी आ जाएगा ले आएंगे, कोई चक्कर नहीं, कोई चक्कर। चांप भी इतनी ज्यादा हो जाएगी, मुझे नहीं लगता पनीर टिक्के की जरूरत है। अरे यार, इसका क्या होगा गरीब का यार। केविन, तेरे लिए क्या है? तेरे लिए तो कुछ लेके ही नहीं आया। तू क्या खाएगा होगा? कोई नहीं, तेरे को चांप खिला देंगे, ठीक है? चांप खाना। ऊपर ठंड हो रही तो ये निकाल ली है सारी, क्या कहते हैं, ओढ़ने के लिए। बाकी ऊपर बिस्तर तो ले ही गए हैं, बाकी ऊपर जाएंगे तो आपको दिखा देंगे कि क्या क्या सामान और लेके जा रहे हैं हम साथ में। और अभी सर्दियाँ पड़ गई तो मेरे सर्दी वाले कपड़े निकल गए, इनको बस कल धो के पहन लूंगा। भाई रेडी हो यार, जल्दी करो। अपने अपने गोल्स कर लिए मानसी? जॉब पे बैठे हो जो, मतलब सभी लोग तैयार बैठे हैं, आप खा रहे हो, पी रहे हो, सब मस्त घूम रहे हो, लेकिन आप अपने काम से फ्री नहीं हो रहे। कोई एक्सक्यूज नहीं, कोई रीजन नहीं। कितनी देर, आपको कितनी देर लगेगी ये बताओ, टाइम बताओ कितनी देर? देखो, मेरे को मिनिमम 50 कॉल्स करनी है। अभी तक मैंने कितनी कॉल करी है? 8, 9, 10, 11, ओनली 11 कॉल्स करी है मैंने। मेरा लॉन्ग वीकेंड आ रहा है, तो मेरे को 4 इकट्ठी छुट्टियां। तो अच्छा, इस लड़की ने कोई काम नहीं किया कि भाई मेरी जॉब है, मैंने भी चलो डील दी है, चलो ठीक है, सारी मेहनत मैं कर लूंगा, सारा कुछ तैयारी कर लूंगा। ना तो इसने अभी कॉल किए हैं, ना कुछ किए हैं, खा रही पी रही मस्त है। जल्दी करो। Hi, how are you? Am I audible to you? Hello? Yes, I can hear you. Can you hear me? अपन इसमें ले लिया नॉर्मल पानी, जो हो गया थोड़ा गर्म पानी। तो ये जो चाप है, चाप को इनमें डाल देंगे ताकि मतलब थोड़ी देर ये सेटल डाउन, मतलब ये नॉर्मल हो जाए, थोड़ा नम सा हो जाए। ये 1, ये 2, मतलब सारे डालने हैं। थोड़ा सा गुनगुना पानी डाल देंगे, ठीक है? ठीक है, आराम करते रहो। ठीक है, बहुत बढ़िया, ऐसे ही। ठीक है, तो ये अभी थोड़ी देर, कितनी देर रखना है इसको मतलब अंदर?
इसको जब तक ये थोड़ी वो नहीं हो जाती क्या मुलायम मुलायम। कि भाई अब दही ले आया हूँ बाजार का, क्योंकि घर के दही में पानी ज्यादा होता है। अपने को इसके अंदर तक सारे मतलब रूम तक मसाला पहुंच जाए इसके चाप में। तो हमने क्या किया कि ये कपड़े के अंदर गुड़ रहा है ये कपड़ा, तो ये कपड़े के अंदर दही ले लिया है। दही को अपन ने ढक दिया और उसका पानी निकालने के लिए देखो धीरे धीरे नीचे पानी निकल रहा है इसमें। उसके बाद दही निकाल के दही के अंदर ये मिर्च मसाले जो भी होंगे सारे मिक्स करेंगे, फिर उसके अंदर चाप रखेंगे, फिर 1 घंटे के लिए उसको फ्रीजर में रखेंगे ताकि वो अच्छे से बस जाए। तो चलो सारे मिर्च मसाले मिक्स कर पुराता हूँ मैं, फिर मिलते हैं अपन। ये चाप का हो गया रेडी। हाँ। ये हो गया पनीर का रेडी। वाह अभी भाई। चाप को इसको ना, और जो खुशबू आ रही है ना वो मतलब मस्त है। हाँ यार, इसको एयर टाइट करके फ्रीजर में रख देंगे घंटे भर। तो आज के शेफ जो हैं वो मिस्टर आशा मिस्टर अंकित हैं, लेकिन ये जो जितना भी गंद आप लोग किचन में डाल रहे हो ये सब की सफाई भी आप दोनों ही करोगे ना? नो सॉरी सभी हम करेंगे क्या? ये करेंगे मिस्टर कैबिंग्स। इसको पकड़ के खोल देना। मिस्टर कहने लगा है ना मिस्टर मानसी तुम। मैं ये बोल रही थी कि जब भी हम किचन में काम करते हैं तो ऐसे वाले बर्तन जो है साथ में ही धो के रख देते हैं ताकि बाद में अगले बंदे को तकलीफ ना हो। लेकिन आप लोग मेरी बात थोड़ी सुनोगे, इग्नोर मारोगे। इसको पैक कर देंगे ओह वाह, इससे क्या होगा? ये क्यों पैक कर रहे हो आप? ताकि ना मसाला रोम तक घुस जाएगा इसके। फॉर हाउ लॉन्ग यू नीड टू कीप इट? बस 1.5 साल। 1.5 साल तो यार छोटा हो गया, मतलब 2-2.5 साल तो लगेंगे। अरे सच्ची में बताओ ना कितनी देर के लिए रख रहे हो? क्योंकि मुझे भूख लग रही है। बस कुछ नहीं, ऊपर चल के आग वाग लगाएंगे, सब कुछ काम करेंगे। आग लगाएंगे मतलब मिनिमम 1 घंटा तो रखना ही चाहिए ताकि अच्छे से। अच्छा, ये इतना टाइट चिपकाया गया है, ये टेढ़ा कर दिया। ये काजू कतली शेप हो गया। मार के नाली रखो, इन्हें पानी मार के नाली इधर रखो। व्हाई दिस डिपार्टमेंट? व्हाई दिस इज योर वर्क? ब्रो मैनू बात चो क्यों इन्ना कर? I don't like the person after long time. मैं सच्ची बोल रही हूँ, मैं किचन से जा रही हूँ। जब मैं किचन में वापस आऊँ ना मेरे को ये साफ सुथरा चाहिए। ये सारा आपके सामने इसलिए किया गया है क्योंकि आपको कुछ देंगे काम। मैं कुछ नहीं करना। अब पोछा दे दो मानसी। ये किचन खोलो, पोछा ये इधर किचन खोलो, सामने टंगा हुआ है, लटका हुआ है सब। थोड़ा बहुत लोग में आप भी आ जाओ, लोगों को पता तो पड़े कि हाँ थोड़ा बहुत तो काम करते हो। मैं बहुत काम कर रही हूँ, जो काम कर रही हूँ उसके लिए मेरे को पैसे भी मिल रहे हैं। तो भाई आग लग गई मस्त, और ये अपना टेंट लगा हुआ है। यहाँ पे होगा अपना बारबेक्यू, अंधेरे में दिख नहीं रहा होगा। ये टेंट, ये आग, वहाँ पे बीन बैग, यहाँ पे बैठेंगे। आशे भैया लगे हुए हैं काम में अभी। Bro, let's go. It's time, Kevin, it's time to go. वाह वाह वाह, ओए। बस एक बार बड़े वाले लकड़ी ने पकड़ी ना आग, फिर हो जाएगा काम। ओ भाई सही है। हेलो दोस्तों, मैं हूँ कैंप के अंदर, सॉरी हाँ, टेंट के अंदर। ठीक है यार, आप टेंट में पहले घुस गए हैं। यार मैं फर्स्ट टाइम ऐसे कैंप में बैठी, लेकिन मेरे को बहुत मज़ा आ रहा है। एक तो यहाँ पे आग जल रही है, हाँ। और उसका जो गर्माहट है वो अंदर तक आ रही है पूरी, और मतलब मस्त हो गया। हाँ यार, हम और यही सोचो कि हमने अगर कसोली में टेंट लगाया होता और कैंप लगाया होता तो कितना अच्छा होता ना, वहाँ पे बॉनफायर करते तो। हाँ। बट वेल इट्स ओके, नेक्स्ट टाइम हम कोशिश करेंगे किसी हिली एरिया पे जाके ऐसे कैंप लगाए। बहुत मज़ा आ रहा है ना यार, आग लगाने से ना आशा अंदर गर्मास ही गर्मास हो गए कैंप के। सही में? हाँ बचिए इन दोनों को डाल दे अंदर। हाँ। अभी को देखो कोई। वाह यार, सही है कि अभी कैंप तेरे लिए लगाया है ना। जी, आप पहले पनीर टिक्का खाना पसंद करोगे या चाप? आई गेस पहले पनीर टिक्का खाते हैं फिर चाप खाते हैं। ठीक है, थैली का टुकड़ा देना, थैली का टुकड़ा, ताकि हाथ गंदे ना हो हमारे। हम लेंगे इसमें से पनीर। यार देना, थैली में से मेरा अंगूठा निकल गया है। मैं तो बोलती हूँ हाथ से कर लो। सबसे पहले ये प्याज में डालेंगे। ओह, ये तो थैली में चला गया यार, हाथ से ही कर लेता हूँ यार। आप तो एक्सपर्ट हो गए हो। हम रेडी खोल लेते हैं खरड़ में। ऐसा नहीं, होटल खोलते हैं, रेडी खोल लेते हैं। रेडी में ज़्यादा पैसा है। हाँ मतलब एक ऐसे चाप बना के खिलाई थी अंकित ने, और इतनी यम्मी थी ना, है ना अंकित? आपने भी खाई ना? ये सोचा हमने वो चाप खाने के बाद कि हमने आपको एक रेडी खोल देनी है चाप की। पारिक चांप। हाँ, उसका नाम होगा पारिक चाप। पारिक परवारिक चांप। कैसा लगा भाई? बहुत
बहुत अच्छी है, जो हम मार्केट में खाते हैं ना उससे तो बहुत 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 कहीं गुना ज़्यादा अच्छी है। उसको देखो। तो इस व्लॉग को हम यहीं पर खत्म करते हैं। अब यहाँ पे हम थोड़ा एंजॉय कर लेते हैं, फन करते हैं, मस्ती करते हैं, फिर जाके सो जाएंगे। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और क्या करना था, हाँ, चैनल को सब्सक्राइब करें।